सुबह न कैसे आए, मस्ती न कैसे आए के मस्ताना कर दिया। न कैसे आए के मस्ताना कर दिया, लबरेज मेरा देखिए पैमाना कर दिया। कम है साजिद भाई, इनका भी आंदो ना। मैं अपने बचपन में एक आर्ट है, एक कला है, अपने मुंह से मोरू की आवाजें निकालता। क्या बात है, क्या बात है। लेकिन ये बताओ किसी को सुनना है? क्योंकि मैं छोड़ चुका हूँ, लेकिन टिकली की वजह से मुझे सुनाना पड़ रहा है। एक कलाम हमने पढ़ा भी था बचपने में, ये बनी बनी रे जोगन। उसी रिकॉर्ड में मैंने ये पता चला अंदाज भी देखते हैं। समाज फरमाइए। इस हाथ में मोटा घुंघरू यानी पैर में, इसमें छोटा है। आवाजें देखिए। आराम आराम से, धीमे धीमे, कहीं लफ्ज़िश कहीं गुस्ताखी ना हो। थोड़ा समाप्त फरमाइए। आराम आराम से। पायल बड़ा छोटा घुंघरू होता है। साजिद भाई के हाथों से फिर नजराना मिला है। आखिरी शेर समाप्त फरमा ले।
हसनी हुसैनी मेरा सनम है, दिल मुझको किस बात का गम है।